इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे आईफोन के अंदर कीपैड टोन के बारे में, कीपैड साउंड के बारे में या कीपैड क्लिक के बारे में। अब ये होता क्या है, जैसे कि आप कीबोर्ड खोलते हैं और वहाँ पर टाइप करते हैं ABC, तो वहाँ पर क्लिक क्लिक की आपकी आवाज़ आती है। तो ये होता है कीबोर्ड टाइपिंग का साउंड। तो इसको बंद या चालू कैसे कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो है सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे जाना होगा। नीचे यहाँ पर आपको दिखता है साउंड का ऑप्शन, तो साउंड के ऑप्शन को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ी सी नीचे जाना होगा और थोड़ी सी नीचे जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर कीबोर्ड क्लिक्स आपको ऑप्शन दिख जाएगा। तो कीबोर्ड क्लिक्स पर जैसे ही इसे बंद करेंगे तो आप कीबोर्ड में आवाज़ नहीं जाएगी, और इसे चालू करते हैं तो आपकी कीबोर्ड में आवाज़ चली जाए करेगी। तो ये प्रोसेस है इसका। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।